तो आपको चेक कराते हैं इसके क्या प्रॉब्लम है। तो हम देखो पहले हमारे पावर इंडिकेटर आ चुका है। देखिए हमारी ये डिस्प्ले वो आ चुकी है। देखिए चित्र भी वो भी प्रॉपर आ रहा है, फुल है, फिर भी आवाज़ नहीं आ रही। और ये लेफ्ट राइट वाले, और देखिए टीवी की आवाज़, टीवी क्या 97 है। हमारी ऑडियो वीडियो वाली लीड लगा रखी है, वो भी हमारी प्रॉपर लग रही है। देखिए दोस्तों, ठीक है ना। और ये हमारा सेटअप बॉक्स है, वो भी हमारा देखिए लगी हुई है। हमारी जो ये वाली आई थी ये काफ़ी हीट हो रही है दोस्तों, काफ़ी प्रॉब्लम की वजह से इसमें आवाज़ नहीं आती। कभी भी दोस्तों आ जाती है, कभी भी नहीं आती। जैसे फूका मारेंगे, ठंडी कर देंगे ना इसे, तो दोस्तों आवाज़ आ जाएगी, लेकिन गर्म हो जाएगी जैसी आवाज़ इसकी चली जाती है। तो इसके चलिए कनेक्शन करेंगे दोस्तों। ये हमारे ये लेफ्ट राइट हो गए ऑडियो वाले, और ये स्पीकर में हो जाते हैं ये वाले दो तार। ये 4 तार लगते हैं, जो हमने 2 तार निकाल दिए इसमें, ठीक है दोस्तों। और ये सबसे पहले होता है दोस्तों इसे समझना। तो चलिए 12 वोल्ट देंगे इसके अंदर। ये देखिए 12 वोल्ट लिखे हुए हैं यहाँ पे। तो चलिए जो कैपेसिटर के थ्रू आ रहा है यहाँ पे, तो इस पर लगाएंगे, और कहीं पर नहीं लगाएंगे दोस्तों। डिस्प्ले के वोल्टेज पर फ़र्क आ जाएगा, दिक्कत होगी, ठीक है ना। तो हमारी ये सप्लाई है यहाँ पे लगानी है 12 वोल्ट। इसको सोल्डर कर देंगे। देखिए दोस्तों हमने इसको सोल्डर कर दिया है, जो कि 12 वोल्ट में। ये हमारा बीच वाला तार है जो ग्राउंड है, जिसको हम ग्राउंड में लगा देंगे यहाँ पे, इस पर लगा देंगे इस वाले में। ये भी देखिए हमने सोल्डरिंग कर दिया है। तो अब इसके जो लेफ्ट राइट और रहते हैं, देखिए लेफ्ट राइट रहेंगे इसे भी, और ये लेफ्ट और राइट, ठीक है। ये वायरिंग जा रही है, ये भी काटना है आपको, जो भी मैंने पहले काट रखी दोनों की, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही आपको काटनी है, और काट के ना आपको ये लेफ्ट और राइट वाले तार होते हैं, ये मैंने अलग कर रखे हैं। अब इसको कहाँ लगाना है दोस्तों, ये हमारा हो गया इधर, ये इधर से आ रही है हमारी ऑडियो वाली, इसने लगाना इस पिन वाले, ये पिन वाला जैक है ना, जैक की वायरिंग आ रही है, उसी पर ये तार सोल्डर करना है दोस्तों, ठीक है ना। तो आपको सोल्डर कर दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों हमने इसके इधर से लगा दिया, जो कि हमने इसकी इस दोनों की वायरिंग काट दी है, जो कि ठीक है ना। और ये हमारा ग्राउंड हो गया, ये ग्राउंड हो गया, ये लेफ्ट राइट हो गया। यहाँ से काट देंगे इसके, जो कि स्पीकर वाला जैक है ये वाला, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, तो दोस्तों देखिए हमने इसकी जो पूरी वायरिंग थी, जो कि ऑडियो वाली ऑडियो की वायरिंग थी पूरी, जो प्रॉपर कर दिया है। एक बार फिर से आपको दिखा देते हैं। देखिए ये हमारे ये वाले आउटपुट, जो कि स्पीकर जैक में लगा दिए। ये देखिए ये वाला जैक होता है, ये स्पीकर वाला जो आउटपुट का, ठीक है। और ये वाला जो कि हमारा जो हमने 12 वोल्ट के कनेक्टर पे लगा दिया। तो चलिए दोस्तों हम इसको पावर देंगे। तो देखिए ऑडियो लगा दिया, तो सप्लाई भी दे दी हमने, तो इसको पावर देंगे। जो इंडिकेटर था वो भी आ चुका है। तो दोस्तों देखिए हमें हमारी ऑडियो दोस्तों, ये देखिए लेफ्ट राइट आ रहे हैं, देखिए दोस्तों जो भी आ चुका है हमारे।